अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो यार आप सब दोस्तों। अभी मैं जानवरों के अस्पताल से हो के आया, क्योंकि यार सुबह से मैं देख रहा था हमारे सारे पेट्स बहुत ज़्यादा ढीली लग रही थी, तो मैं उनके लिए ये वैक्सीन लेके आया। अब सबसे पहले सारे पेट्स के पानी में ये वैक्सीन मिलाती है। वही राजा साहब को देखो, राजा साहब ने टेल भी खोल दिया और डांस शुरू कर दिया। ये देखे भाई, अभी यार ये बहुत ज्यादा शर्माते हैं। जब भी ये टेल खोलता है और हम इनके पास चले जाता है ना, तो ये अपनी टेल को वापस नीचे करता है। जैसे कि अभी मैं इनके पास चले जाता हूँ ना, ये देखे भाई इन्होंने नीचे कर दिया। नहीं करना था यार, थोड़े टाइम के लिए तो ऊपर रखना चाहिए था। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि हमारे कौन कौन से पेट्स ढीली लग रही थी सुबह से। सबसे पहले तो भाई आप लोग प्रेजेंट देखे, इसका तबीयत बहुत ज्यादा खराब था, सुबह मैंने देखा। और दूसरा, इनकी पोटी ना थोड़ी सी ग्रीन की लग रही थी। मैं जल्दी से हॉस्पिटल चला गया और इनके लिए वैक्सीन लेके आया। तो सबसे पहले तो हम इसके पानी में ये वैक्सीन मिलाते हैं। उल्चर को क्या हो गया यार, इनको भी बीमारी लगी है कि क्या? होए, तुमने तो मुझे डरा दिया भाई, ऐसा मजाक न करो यार। मैं तो बहुत ज्यादा डर गया। मैंने सोचा कि हमारे पेशेंट को जो बीमारी लगी है, मेरे ख्याल में इनको भी लग गई है यार। लेकिन चलो, ये तो मजाक कर रहा था। भाई वोल्चर, भूख लगी है? तुम्हें भूख लगी है? अच्छा, मैं तुम्हारे लिए चिकन लेके आता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 पर और निकाले है। ये तुमने क्या बना रखा है भाई? अगर तुम ऐसे सारे पर निकाल लोगी तो फिर तो तुम गंजा बन जाओगी और बहुत ज्यादा बुरा लगोगी। हर 2 दिन के बाद हम इसका गेट साफ करते हैं और ये इतना ज्यादा पर निकालते हैं। अगर इसी तरह ये अपने पर निकाली तो फिर तो ये गंजा बन जाएगा और बहुत ज्यादा बुरा लगेगा। वैसे यार आप सब दोस्तों का ये ख्वाहिश था कि तुम वोल्चर का पर निकालो, जब इसका नया पर निकल आएगा तो फिर ये उड़ सकता है, तुम रिलीज कर सकते हो। तो अभी यार आप सब दोस्तों का ख्वाहिश पूरा होने वाला है इंशाल्लाह। जब इसकी नई पर निकल आएंगी तो फिर हम इसको यार रिलीज करेंगे, ठीक है। हम भी बहुत ज्यादा तंग आ गए यार, रोजाना इनके लिए चिकन लाना ना बहुत ज्यादा मसला बन गया भाई। ये तो सिर्फ 2 है यार, और दूसरा मेल किधर है भाई? मेल कहाँ पे है? अच्छा, मैं इनको ये डाल देता हूँ और मेल को चेक करता है। मेल अंदर ही किया हुआ भाई, मेल क्यों नहीं है बाहर? अच्छा, ये कहाँ पे रहेगा? ये चेक कर, ये नवाब साहब का बेटा इस साइड पे आ गया है, रेबिट हाउस से भाग के ना घर के साइड पे आ गया है। अभी इनको वापस उधर भगाना होगा। जल्दी चलो, शाबाश शाबाश, चली जाओ शाबाश। फाइनली इनको मैंने मेरी जू पे तो लेके आया। अब यार इसको पकड़ के ना रेबिट हाउस के अंदर डाल देती है और जितनी भी खुली जगह है ना सारे बंद करना पड़ेगा। बहुत ज्यादा थका दिया इन्होंने यार। अब जितनी भी छोटी छोटी जगह है ना उसको भी बंद करना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये इस छोटे छोटे सुराखों में बाहर आ रहा था। अब ये जगह तो मैंने बंद कर दी, लेकिन यहाँ पे ये एक थोड़ा सा जगह खुला है, इस जगह से ये बाहर आता है। तो अभी बाकी रेबिटों को भी पता चल गया। अभी थोड़ी देर पहले वो छोटा रेबिट भी यहाँ से बाहर आके ना उनको भी मैंने पकड़ के अंदर कर दिया। जितने भी छोटे छोटे सुराख है यार सबको बंद करना पड़ेगा, क्योंकि एक दिन हमें पता भी नहीं चलेगा ये बाहर चला जाएगा। और बाहर जितने भी आवारा कुत्ते घूमते हैं ना उसको तो वैसे भी लगता है बहुत ज्यादा भूख, कहा जाएगा इनको यार। चले जी, खुल जा मास्टर गेट। ये रहा भाई, खुल गया। तो अब यार मैं एंटर हो चुका मास्टर गेट में। सबसे पहले हम बज स्पिरिट का पोर्शन चेक करेंगे, यहाँ पे कितनी ज्यादा गुड न्यूज आए हैं, और उसके बाद डब्स और पिंचेस का। सबसे पहले हम इस मटके को चेक करेंगे। मुझे पता है सुबह मैंने देखे थे भाई, इसमें बज स्पिरिट के बच्चे निकल आए हैं। ये मैं नहीं बता सकता कि कितने हैं, अभी आप लोग खुद देखिए। सबसे पहले इसका ये हटा ली और अभी भाई चेक करी। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो 2 है यार। वो तीसरा बच्चा किधर गायब है? ये देखिए, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तीसरा उधर पे है यार। इसके पीछे तब मैं सोच रहा था कि किसी बजी स्पिरिट ने तो बाहर नहीं फेंका, नहीं भाई अंदर पड़ा है। ये देखिए 1 2 और ये रहा तीसरा। अच्छा, ये भी ऊपर रखते हैं, वापस बंद करते हैं इनको। इसके अंदर 3 बच्चे निकल आए और 3 अंडे पड़े हैं, और जो 3 अंडे पड़े हैं उसमें भी बच्चे बन गए हैं। इंशाल्लाह 1 2 दिन के बाद उस 3 अंडों से भी बच्चे निकल आएगा, तो फिर सारे बच्चे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा अच्छे, ठीक है। माशाल्लाह यार बहुत ज्यादा खुश हुआ सुबह जब मैंने देखा ना
तो मैंने यार सोचा कि बस आज तो दोस्तों को दिखाना है सारी गुड न्यूज़, ठीक है। तो अभी ये वाला भी चेक करी भाई, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। ये बॉक्स चेक करते हैं, ये बॉक्स मैंने नया लगाया था, अभी इसको चेक करी भाई। ओए माशाल्लाह माशाल्लाह, 6 अंडे पड़े हैं यहाँ पे यार, 6 अंडे। अब ये मेरे लिए भी सरप्राइज है, क्योंकि इनको तकरीबन 7 या 8 दिन हो गए मैंने यहाँ पे नया लगाया है, और इसमें भी 6 अंडे आए हैं, तो ये मेरे लिए भी बहुत बड़ा सरप्राइज रहा। ये वाला मटका खाली है यार, ये तो मुझे पता था ये खाली है। ये वाला मटका कितनी, ओए 3 अंडे पड़े हैं यार माशाल्लाह। सुबह यहाँ पे 2 अंडे पड़े थे और अभी ताज़ा अंडा भी आ गया है, तो ये 3 अंडे यहाँ पे हो गए। ये मटका तो खाली है, ये वाला भी खाली है, लेकिन चलो। ओए माशाल्लाह, यहाँ पे भी एक अंडा आया है, और इस मटके में तो अंडे पड़े हैं, फीमेल अंडों के ऊपर बैठी है, तो इसको डिस्टर्ब नहीं करते हैं। तकरीबन 7-8 दिन पहले इस मटके से बच्चे सारे बाहर आ गई थी, और अभी दोबारा से फीमेल ने अंडा देना स्टार्ट कर दिया है और अंडों के ऊपर बैठ भी गया है, तो इसको भी हम ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करते हैं। और अभी दोस्तों हम दूसरा पोर्शन चेक करेंगे डब की और पेंचेस की, कि उसमें से किसी ने अंडा दिया है कि नहीं, या बच्चे निकल आए हैं। तो अभी मैं बाहर निकल के आप लोगों को मैंने डिस्टर्ब किया, उसके लिए सारी, लेकिन आप लोगों का प्रोग्रेस अपने दोस्तों को दिखाना था, ठीक है। तू यहाँ भी क्या कर रहा है, तुमने भी अंडा देना है, तो बच्चा है यार, तू किधर से अंडा देगा। आ जाओ यहाँ पे। भाई उड़ गया भाई, भाई कौन, ये क्या भाई, हमारा छोटा डब यहाँ पे बैठ गया था, मेरे ख्याल में इन्होंने नस्ट बनाया है कि क्या। मारो नहीं ना, क्यों मार रहे हो इनको यार, तू क्यों मार रहे हो। उड़ जा शाबाश। ओ ये क्या यार, यहाँ तो हमारा एक डायमंड डब एक्सपायर पड़ा है। ओए होए होए, ये देखिए दोस्तों, हमारा एक और डायमंड डब एक्सपायर हुआ। तकरीबन 3-4 दिन पहले एक एक्सपायर हो गया था, और अभी दूसरा भी एक्सपायर हुआ पड़ा है यार। मैं सोच रहा था कि उधर पे डायमंड डब बैठ गया, शायद उन्होंने नस्ट बनाया है कि क्या यार। उनका ये पार्टनर एक्सपायर हुआ और ये उनके साथ बैठा था यार, बहुत बड़ा लॉस हो गया। चलो इनको ना अभी यहाँ पे रखते हैं, इनको बाद में दफना लेते हैं। ये देखिए भाई, यहाँ पे उन्होंने नस्ट भी बनाया था, नस्ट बहुत ज्यादा बनाए हैं हमारे डब और फिंचेस ने, लेकिन अंडा अभी तक एक ने भी नहीं दिया भाई, बहुत बड़ा मसला बना दिया। ये आप लोग क्या कर रहे हो, ये आप लोग क्या कर रहे हो यार, अंडे दो बच्चे निकालो, अंडे दो बच्चे निकालो, ऐसा नहीं करो ना। 1 2 3 वो, और ये रहा चौथा, और 5वां यहाँ पे जाके बैठ गया है यार। हमारे सारे डायमंड डब ना बहुत ज्यादा ढीली लग रहा है, पता नहीं इनका क्या मसला है। तो अब इसके पानी में भी वो वैक्सीन मिलाते हैं, जो मैं अपने पेट्स के लिए लेके आया, तो यहाँ पे भी मिलाते हैं इनके पानी में, और बाकी पैरेट के पानी में भी वो वैक्सीन मिलाते हैं यार। ऐसा ना हो कि हमारे पैरेट भी एक्सपायर हो जाए, जैसा कि हमारे डब वगैरह एक्सपायर हो रहे हैं ना, ये बहुत बड़ा मसला बन जाएगा हमारे लिए यार। चलो इस डब को ना मैं एक साइड पे दफना लेता हूँ,